और अब खबर मध्य प्रदेश के मंदसौर से, जहां भारी बारिश से नदियां पूरी तरह उफान पर पहुंच चुकी हैं। मृत अवस्था में नदी के किनारे मगरमच्छ भी आया है। आपको बता दें, मगरमच्छ की लंबाई 8 फुट बताई जा रही है। इस तरह से नदी कई तरह से आफत लेकर भी आई है। मौके पर हालांकि वन विभाग का कोई भी अधिकारी नहीं पहुंचा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि भारी बारिश से नदियां उफान पर हैं और इसी बीच एक मगरमच्छ भी किनारे पर आ चुका है। हालांकि वन विभाग का कोई भी अधिकारी इस स्थिति का जायजा लेने के लिए नहीं पहुंचा है। मगरमच्छ, जो कि पूरी तरह से मृत अवस्था में था, इसकी लंबाई 8 फीट बताई जा रही है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि बारिश कितनी हो रही है और बारिश की वजह से पानी के अंदर रहने वाले जंतु भी सामने आ रहे हैं।